बताओ जो मैं ना कभी कभी जिंदगी में वहां पाकिस्तान में ना मैंने फेयर लवली देखा था, ना अच्छा साबुन देखा था, ना अच्छा कपड़ा देखा था। खाए कसम है की झूठ। किसी का कुर्ता होता था तो किसी का सूट का सलवार बची होती थी, सारे फट जाते थे। क्या मैं लगा रखी है खेपड़ी। अच्छा, फेयर एंड लवली नहीं देखा था, पर फेशियल किट देखी थी। अच्छा, साबुन नहीं देखा था, पर पबजी खेलना आता था। अच्छे कपड़े नहीं देखे थे, पर मोबाइल में रिचार्ज डालने के लिए होता था, और पाकिस्तान से इंडिया आने के लिए पैसा भी था। इतना झूठ खेपड़ी, और बोल और झूठ बोल।